हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका वेलकम है। रहस्य और खोज के सिलसिले से आज मैं आपको एक ऐसे खंडर की तरफ लिए चलता हूं जहां लोगों का कहना है कि इस खंडर में चुड़ैल रहती है, इसलिए इसको चुड़ैल वाला खंडर कहा जाता है। दोस्तों, इस जगह पर आना बहुत ही खतरों से खाली नहीं है, तो चलिए मेरे साथ, मैं उस खंडर की तरफ आपको लिए चलता हूं। ये खंडर बहुत पुराना है और यहाँ पर रात के समय में एक सफ़ेद कपड़े में औरत दिखाई देती है। लोग यहाँ आने से डरते हैं, ऐसा लोग बता। कौन है यहाँ? कौन है यहाँ? अगर तुम्हारी मौजूदगी यहाँ पर है तो हमें कुछ संकेत दें। हम आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुँचाएंगे, ये हमारा वादा है। तुम यहाँ मौजूद हो तो सामने आओ। चले जाओ यहाँ से, ये जगह इंसानों के लिए नहीं है। Hmm.